कॉल है तो ये वाला रिंगटोन, मम्मी का कॉल है तो ये वाला रिंगटोन। अब आप भी अलग अलग कॉन्टैक्ट पर अलग अलग रिंगटोन लगा सकते हो, जिससे आपका फोन जेब में भी होगा, फिर ही पता चलेगा किसका कॉल आ रहा है। अगर आप भी ऐसा करना चाहते हो तो वीडियो को सेव करो, तो स्टेप भूल जाओगे। तो इसके लिए कॉल डायलर को ओपन करके कॉन्टैक्ट में से किसी एक को चूज कर लेना। देन यहाँ पे 3 डॉट पर क्लिक करके स्टेप रिंगटोन पर क्लिक कर दो। अब यहाँ एड रिंगटोन पर क्लिक करके अपना कोई सा भी एक सॉन्ग को सेलेक्ट कर लो। डन आपका हो गया। ऐसे और भी यूजफुल वीडियो के लिए मुझे फॉलो कर लो।